वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। तो भाई दोस्तों, आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होने जा रहा है। तो चले आए चलते हैं, सबसे पहले चल के अपने कबूतरों को खोलते हैं और बाकी फिर साथ साथ आपको बताता हूँ कि आज किस बारे में व्लॉग है। तो चले आए चलते हैं, कबूतरों को खोलते हैं। तो जी भाई दोस्तों, ये अब हम जा रहे हैं अपने बर्ड्स को खोलते हैं। मुर्गियाँ मैंने खोल दी थी। ये पट्ठा चेक करें, माशाल्लाह से चीना तैयार हो गया। ज़बरदस्त चीज़ है। ये वाइटली मुर्गी मेरे हाथ से भी अंडा दे के आई है, चेक करें, ज़बरदस्त चीज़ है जी। तो चलें पहले अपने इस तरफ वाले जोड़ों वाले कबूतरों को खोलते हैं। एक जोड़ा भी नया लगा रहा हूँ, तो आज वो भी आपको दिखाता हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होने वाली है, तो साथ रहें वीडियो के एंड तक। तो ये चेक करेंगे, ये बच्चा यार कोई बहुत ज़्यादा सुस्त हुआ है, लेकिन यार उस तरह ठीक है। पता नहीं क्या वजह, कमज़ोर सा हो रहा है। चलिए अल्लाह बेहतर करेगा जी। ब्रीडिंग सेटअप है, ये देखें, दो कोई नहीं, वो 50 नंबर घुस गया, ठीक है। नीचे भी दो बच्चे हैं, इधर भी दो अंडे हैं। ये बड़ा गोल्डन जोड़ा घुस गया। चले जी, ठीक है सिस्टम। तो ये जी कबूतर शूतर माशाल्लाह से बैठे हुए हैं, तो हम ज़रा साथ वाले भी खोल लें। हाय हाय हाय, 2 दिन मेरी तबीयत भी ख़राब थी, काम भी था, तो जिस वजह मैं आपको वीडियो नहीं दे सका। तो खैर आज देंगे वीडियो आपको। तो मैंने कहा चलें भाई दोस्तों को। यार ये पता नहीं किस चावल के बच्चे ने कल कुंडी लगा दी है। ये जी बच्चे से निकल रहे हैं। तो चल, ये बच्चे सारे माशाल्लाह से ले हुए हैं जी। ये दाना माना ये इनको पड़ा है, ये खा लें, फिर इनको बाहर निकाल के उड़ाते हैं। तो थोड़ा सा सब्र करें जी आप। तो इधर साथ साथ आपको दिखाता चलता हूँ जी। छत आपको चेंज लग रहा होगा, वो भी बताता हूँ कि छत पे क्या काम हुआ है। अभी भी काम लगा हुआ है। ये जी बड़ा टेडी का बच्चा जो है 53 नंबर का, कड़ी आपको नज़र आ रही होगी। ये उठा के इसके नीचे कर दिया, इसका बच्चा बड़ा हो गया था, उधर कर दिया मादी ने, फिर अंडा उतार दिया। तो सबसे बड़ी खुशखबरी जो है इस टाइम, गुड न्यूज़ जो है, वो ये है कि बड़े टेडी के बच्चे जिसके चलाए नहीं थे अंडे, उसके बच्चे भी निकले और उसने वापस अंडे भी दे दिए जी। ये जोड़ा बैठा हुआ है माशाल्लाह। तो चलते हैं दूसरी तरफ, उसके बच्चे भी देख लेते हैं। नीचे वाले पेयर के इधर क्या सिस्टम है। माशाल्लाह से बच्चा 10 पर है। ये फीमेल है, ये मेल है। ये ऊपर जो बच्चा है वो इनका, ये बच्चा इनका अपना नहीं है। ऊपर वाला बच्चा जो भी आपको दिखाया, जिसने मैंने बताया था, जिसका बच्चा बड़ा हो गया उठा ली, उसका जो बच्चा है वो इनका है। ये बच्चा भी बड़ा हो गया माशाल्लाह से। इनको खोल भी देते हैं। ये ज़रा अपना निज़ाम भी यसनो कर लें जो इन्होंने करना है, फिर हम इनको बंद कर देंगे। चलो जी आ जाओ जी। बाकी और आपके सामने देखें, छत माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त हो गया। इधर हमारी टंकियाँ, मैंने आपको बताया था टंकियाँ खोल के ऊपर करनी है, तो ये जी टंकियाँ खुलवा के ऊपर कर दी हैं। नई टंकी भी लगवाई है एक, ताकि पानी की कमी ना हो, आराम से सारे अपने यूज़ करें। 4 पोर्शन है, चारों की 4 टंकी हैं, ठीक है। बाकी ये कबूतर शूतर खोल दिए अपने, बेहतरीन निज़ाम है। तो जी बच्चे शच्चे भी दाना शाना खा रहे हैं, वो खा लें इंशाल्लाह से। अभी छत के ऊपर डलवानी है चिप्स डलवाने के बाद इंशाल्लाह से जो है वो करना है, जाली शाली भी उतारेंगे, खुले भी साथ बस्तर करवा के, द्वारे भी करवा के, तो इंशाल्लाह से ऊपर भी सेटअप करते हैं। दाम इनका अच्छा करते हैं, खुले के ऊपर भी जाला बड़ा करते हैं, VIP सिस्टम हो जाएगा। तो वो बच्चा भाई रहा है जी, चेक करें, मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। ये देखें जी माशाल्लाह, उड़ने की करता है, अभी छोटा सा बच्चा, चेक करें, अभी तो बाहर आना शुरू हुआ है। चले अच्छी बात है, आने लग गया, छत की तय जल्दी पकड़ जाएगा। बाकी जो हमारे बच्चे अभी तक ज़ाया हुए हैं पिछले दिनों से, जो मैं उड़ा रहा हूँ, उनमें जो
ज़ाया हुए हैं। कल एक पट्ठी उठा के ले गया, ठीक है, 64 नंबर पट्ठी उठा के ले गया है बाज, तो बड़ा अफसोस है उसका भी। बाकी उसके अलावा 15 नंबर दोनों बच्चे ज़ाया हो गए हैं। एक रात रह गया और एक पहले दिन ही भाग गया था, एक रात रह गया था। तो पीछे अल्लाह भला करे जी। उसके अलावा नहीं, फ़िलहाल अभी तक यही 3 बच्चे ज़ाया हुए हैं जी। ये 3 बच्चे ज़ाया हुए हैं। बड़ी टेढ़ी पट्ठी ज़ाया हो गई है जो मैंने पकड़ी थी और हिल गई थी मेरे पास, वो ज़ाया हो गई है। हर चलें, अल्लाह बेहतर करेगा। साथ साथ शुक्र मिला चलता रहता है, ऐसे ही निज़ाम शम लगा रहता है। बच्चे शच्चे और भी निकल रहे हैं, तो ये दाना पानी कर लें, फिर इनको खोल देते हैं। यहाँ से ही आएंगे बाहर आके जब इनको उड़ाना है तो पता लग जाएगा जी। बाकी ये बच्चा यार कुछ सुस्त है, इसको मेडिसिन भी कोई बताएं दूँ या ना दूँ। ऐसे तो इसको मैंने बड़ी मेडिसिन दी है, लेकिन इसके ऊपर असर ही नहीं कर रही। तो कबूतर शूतर भी आपके सामने, आप छत देखें कितनी ज़बरदस्त होगी है, बेहतरीन। बस अब इधर आगे ग्रिल लग जाएगी तो बेहतरीन निज़ाम हो जाएगा। बाकी ये कैल्शियम वगैरह खाते हैं बच्चा। आप अब देखें जी वजूद का कितना बड़ा बच्चा लगता है, वजूद का चेक करें। तो माशाल्लाह से ज़बरदस्त सिस्टम है जी। कबूतर शूतर अभी फिर ये टेढ़ी जोड़ा अंडों पे आया भाई। ये इनका बच्चा जो है, ये जो जोड़ा नहीं ऊपर, ये अब जो द्वार पे दोनों इकट्ठे बैठे हैं, इनका बच्चा है जो ऊपर सबसे पहले नंबर पे है, ठीक है। तो ये जी बाकी माशाल्लाह कबूतर ज़बरदस्त है। तो मैं आपको यही कह रहा था यार, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, तो ताकि आपको मेरी वीडियो देखने में मज़ा भी आए और नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए, और ताकि आपको मेरी वीडियो ढूंढनी भी ना पड़े। और बाकी यही था कि यार कबूतरों को खास ख्याल रखें। अब मौसम है चेंज होना शुरू हो गया, आपको पता है, जैसे कि गर्मी आना शुरू हो गया। तो इस मौसम में आप कोशिश करें कि आप जो है ना वो अपने कबूतरों को निकाल के उड़ाना शुरू कर दें, हल्का फुल्का भी। देखें जैसे कि मेरा ये बच्चा उड़ गया, खुद उड़ गया, चेक करें। अब मैंने इसको कुछ छड़ी थोड़ी की है, खुद ही उड़ गया। बाकी अब ये बच्चे शच्चे खुद बाहर आ रहे हैं। ये ब्लैक वाला बच्चा पकड़ा था जिसको काटा हुआ है, तो ये देखें आप खुद उड़ रहे हैं, खुद मस्तियाँ कर रहे हैं। अभी खुद बाहर आएंगे, खुद ही उड़ेंगे और ख़ुद ही बैठेंगे। तो यही बस मैं कहता था आपको कि ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें कि इस मौसम में कबूतर सारे ही बंदे निकाल के उड़ा रहे होते हैं, और चिड़ी मार भी बहुत ज़्यादा अलर्ट हुए होते हैं इस मौसम में, क्योंकि उन्हें पता है बच्चों का मौसम है उड़ाने का, तो बच्चे शच्चे गिरेंगे तो हम पकड़ेंगे। तो कोशिश करें कि आप जितने भी बच्चे शच्चे हैं ना उनको इस तरीके से उड़ाएं कि ज़्यादा छेड़ा छड़ी ना करें, ताकि वो हिल जाएँ, पक्के हो जाएँ कि कली गिरा जाएँ, फिर आप उनको डंडा फेरना शुरू कर दें। जैसे कि अब मेरे ये देखें ना, ये बाहर रहे हुए हैं, अब वो ये सारे कटे हुए हैं, इनकी टेंशन नहीं है। ये बच्चे अब आए देखना, ये देखें। अब मैंने जैसे कि उड़ाए हैं ना, अब ये बच्चे सारे मेरे तकरीबन हिले हुए हैं। मुझे पता है इनका कि इन्होंने क्या करना और क्या नहीं। चेक करें, माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त सिस्टम है। ऐसे आप भी उड़ाएं, आपके बच्चे भी माशाल्लाह हेल्दी एक्टिव हो जाएं, ताकि आपको अच्छे से अच्छे जो है ना वो बच्चे हिल जाएं, भागे ना आपके बच्चे, बच्चों की रेशो कम हो भागने की। तो बाकी आप लोगों के सामने है जी, कबूतर शूतर सारे तकरीबन खुले हुए हैं। तो वीडियो भी काफ़ी लेंथी होती जा रही है, यहाँ पे हम वीडियो को करते हैं एंड। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखें, फ़ी मान।